एक चीता सिगरेट का नशा लगाने ही वाला था कि अचानक चूहा वहाँ आ गया और बोला, भाई छोड़ दो नशा, जिंदगी बहुत कीमती है, आओ मेरे साथ, देखो जंगल कितना खूबसूरत है। चीता चूहे के साथ चल दिया। आगे हाथी बियर ले रहा था। चूहा फिर बोला, भाई छोड़ दो नशा, जिंदगी बहुत कीमती है, आओ मेरे साथ, देखो जंगल कितना खूबसूरत है। अब हाथी भी साथ चल दिया। आगे एक शेर हुक्का पी रहा था। चूहे ने उसे भी यही बात कही। शेर ने हुक्का साइड पर रखा और चूहे को 5-6 थप्पड़ मारे। हाथी बोला, अरे क्यों मार रहे हो इस बेचारे को? शेर बोला, ये साला रोज भांग पी के ऐसे ही सबको पूरी रात जंगल घुमाता है।